खबर आपको देंगे। कराची के इलाके लांडी में इत्तेफाकिया गोली चलने से 2 ट्रैफिक पुलिस एहलकार जख्मी हो गए हैं। एक ने अस्पताल में दौरान इलाज दम तोड़ दिया है। दोनों एहलकार डीएसपी ट्रैफिक के गनमैन और लांडी थाने के बैरिक्स में रिहाइश पजीर थे। कराची के इलाके लांडी में इत्तेफाकिया गोली चलने से 2 ट्रैफिक पुलिस एहलकार जख्मी हुए, जिन्हें अस्पताल ले जाया गया। ताहम एक एहलकार दौरान इलाज दम तोड़ गया। बताया जा रहा है कि दोनों एहलकार डीएसपी ट्रैफिक के गनमैन और लांडी थाने के बैरिक्स में रिहाइश पजीर हैं।